हर दूसरा बंदा परेशान है जिसको भी पूछो हाँ जी हजरत कैसे हाल है बस जी साहब ना पूछें जी। बड़े परेशान हैं हालात बड़े टाइट हो गए हैं क्यों भाई ये मुसलमान मुसलमान की जुबान पर ये लफज ना जेब नहीं देते रबला की बारगाह में आओ और रबला की बारगाह में आके बार बार ये अर्ज करो बारी ताला तू ही हमारा रब है तुझसे हम मांगेंगे और तू ही हमें अता करेगा और वो रबला अता फरमाता है ये तो उम्मत मोहम्मद ही है इस पर तो रब ने करम ही बड़े फरमा रखे हैं, हजरत मूसा सला तो सला रबला फरमाता है कि तू मेरे रास्ते पे चल तू मेरा कहना मानता जा वै यद तक यजाला मखरा जा तुम मुझसे डर तो मैं तेरे लिए रास्ते बना दूंगा अब इस आयत से ये मुराद है कि एक बंद कमरा है कोई रोशनदान नहीं है कोई वहाँ पर खिड़की दरवाज़ा कुछ भी नहीं है अंधेरी काल कोठड़ी है तो वहाँ पर अगर उम्मीद की किरण जागे रोशनी कहीं से आए तो इस आयत का मतलब है यही है कि रब ताला आपके लिए वहाँ से असबाव पैदा फरमाएगा जहाँ से आपकी सोच भी नहीं होगी अल्लाह तला से डर के तो देख तू अल्लाह ताला के नाम अपने आप को करके तो देख तू रब ताला से मांग के तो देख तूने तो कभी मांगा अमेरिका से कभी मांगा यूरोप से कभी मांगा से, रब ताला से मांग के देख। मुसलमान मायूस होता हुआ अच्छा नहीं लगता तो हजरत मूस आल फिरौन के दरबार में है। तो क्या हुआ कि फिर ऑन ने सांप छोड़ दिए बड़े बड़े जादूगर आए हुए हैं तो हज़रत मूसा ललाम ने रब तले की बारगाह में अर्ज की कि बारीला अब क्या करूँ तो रब तला ने फरमाया कि ए मूसा ये जो असाप पकड़ा हुआ है ना इसको ज़मीन पर फेंक दे अब बज़ाहिर तो बात बड़ी अजीब है कि हज़रत जब सांप आ जाए उस वक़्त तो लाठी की ज़रूरत होती है फेंकेगा तो कोई नहीं अगर हमें अगर रब तला की तरफ से ये ये हुक्म हो जाए कि ये सांप है लाठी फेंक दे हम नहीं फेंकेंगे हम कहेंगे भाई हमने तो इसको मारना है इसके साथ हम लाठी कैसे फेंकें लेकिन उनका यकीन था क्या यकीन था कि रब तला ने फरमाया तो ऐसे करेंगे इसी में ही आफियत है पक्का यकीन था तो उन्होंने लाठी को नीचे फेंक दिया फिर लाठी सांप बन गई यकीन था रब पे अब मर्द का यकीन बकदरे ज्यादा होता है औरत से औरत का थोड़ा कमज़ोर होता है क्योंकि औरत वैसे ही कमज़ोर है अब औरत की भी सुन ले हज़रत मूस आलह सलाम आपकी वालदा जब आपको हुक्म हुआ ना कि इस बच्चे को संदूक में बंद करके दरिया में फेंक दे फिर सवाल नहीं किया फिर ये नहीं आर्ज की कि बारी ताला संदूक में बंद करके छोटा सा बच्चा है कोई उसमें ऑक्सीजन नहीं है दरिया में फेंक दो इसको ये तो मर जाएगा नहीं है। रब तला का हुक्म है उन्होंने संदूक में बंद किया और हजरत मूसा आल सलात सलाम को दरिया में डाल दिया फिर रब है ना रब की मानी थी तो फिर रब तला हजरत मूँ सले सलात सलाम को वहां पर जाकर परवरिश दिलवाई जो उनके दुश्मन थे फिरौन के दरबार में भाई तो पे तवक्ल करके तो देख तो पे भरोसा करके देख फिर देख क्या होता है तेरे साथ कभी रब ताला लक्कड़ से सांप बना रहा है कभी रब ताला वही लक्कड़ जो है उसको हुक्म देता है और हजरत मूसा सलात को हुक्म देता है क्या मूसा प्यास लगी है ना वहीजिशत मूसा लाली कि जब मूसा ललात वसम की कौम पर पानी बंद हो गया प्यास बहुत लग गई तो रब तारा ने फरमाया फ़न फाजरत फाजरतमिन हुसनत अशरत आय के मूसा अपना असाज ज़मीन पर मार फन फाजरत फ़ाजरतमिन हुसनता अशरत आय तो उस पत्थर से बड़ा चश्मे फूट निकले हज़रत मूस आ सलातम ने रब के कहने पर उस असा को पत्थर पर मारा पत्थर से पानी निकल आया अब बाहिर हज़र जी कोई बंदा पत्थर पे लकड़ी मारे कुछ भी नहीं निकलता पत्थर से क्या निकलेगा पत्थर ने कहाँ से पानी देना है लेकिन यकीन था रब तला पर रब तला ने फरमाया है, करना है और फिर रब तला अता फरमाएगा वही रब है जो पत्थर से पानी निकलवा रहा है असहा पत्थर पर मारते हैं तो पानी निकल आता है वही असहा अगर दरिया में मारते हैं तो दरिया रास्ता छोड़ देता है तो यकीन था रब तला पर